हाय दोस्तों, ये है मारुति सुजुकी सिलेरियो। इसमें मिसिंग प्रॉब्लम थी दोस्तों, आपको दिखाते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं इंजन कितना कंपन कर रहा है। इस गाड़ी में मिसिंग प्रॉब्लम थी। आओ इसे हम चेक करते हैं। आप देख पा रहे हैं चेक इंजन लाइट भी जल रही है इसमें। आओ देखते हैं, गाड़ी को स्कैन करते हैं। आओ दोस्तों अब करते हैं गाड़ी स्कैन। आप देख सकते हैं कार्टलिक कन्वर्टर का सेंसर कोड आ रहा है, 1 नंबर सिलेंडर का कोड आ रहा है। अब देखते हैं गाड़ी 1 नंबर कोड को चेक करते हैं इसकी। करना भैया, गाड़ी स्टार्ट करना। गाड़ी स्टार्ट करना। हमारा 2 नंबर सिलेंडर भी काम कर रहा है। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा 1 नंबर सिलेंडर काम नहीं लगा, इसकी कॉइल ख़राब हो चुकी है। अभी इसका इंजेक्टर करंट और चेक करेंगे। चालू है। दोस्तों आप देख सकते हैं इंजेक्टर पर करंट आ रहा है, हमारी कॉइल ख़राब है। अब इसमें कॉइल चेंज करेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं न्यू मारुति कॉइल मंगा लिए, न्यू मारुति की इग्निशन कॉइल है। अब इसे हम चेंज करेंगे, आपको दिखाते हैं। दोस्तों हम इसकी कॉइल चेंज कर रहे हैं। आप देख सकते हैं इसकी कॉइल जल चुकी है। अब देखो इस वजह से कॉल ख़राब होगी, कॉल शॉर्ट हो गई है। अब इसमें न्यू कॉल मंगा लिया हमने, न्यू कॉल लगाएंगे मारुति का ओरिजिनल। आप देख पा रहे हैं। गाड़ी स्टार्ट करो। दोस्तों मिसिंग की समस्या सॉल्व हो चुकी है। आप देख सकते हैं इंजन में कोई वाइब्रेशन नहीं है, इंजन बिल्कुल साइलेंट हो गया है। इसकी कॉइल ख़राब थी, कॉइल हमने चेंज कर दिया। दोस्तों हमारी फिटिंग कंप्लीट हो चुकी है। आओ दिखाते हैं, चेक इंजन लाइट गई नहीं गई। आओ दोस्तों दिखाते हैं गाड़ी स्टार्ट करके। हमारी चेक इंजन लाइट जा चुकी है। आप देख सकते हैं जो फॉल्ट था वो फॉल्ट क्लियर हो चुके इसमें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।